ऑन ऑफ प्रोग्राम ऑन करके प्रोग्राम पे करेंगे। प्रोग्राम पे जो हमने सेलेक्ट करना है वो सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हम प्ले कर देंगे। ये वाटर लेवल है, वाटर लेवल सेट कर देंगे इसका। इस हिसाब से ये पाइप की कनेक्शन किया हुआ पाइप इधर से पीछे से इसको, और ये भी चल रही है। अंदर कपड़े पानी वगैरह डाली हुई है। जैसे इसका हम ढक्कन ओपन करेंगे ये 3 आएगा और ये वापस ढक देंगे तो ये चलने लग जाएगी।